टॉम अपने घर में आराम से सो रहा था। तभी उसे रसोई से कुछ खुशबू आई। उसने अपनी आंखें खोली और देखा, गर्मा गर्म पिज्जा मेज पर रखा था। लेकिन तभी जेरी की भी नींद टूट गई। पिज्जा की खुशबू उसकी नाक में घुस गई और वह धीरे धीरे बिल से बाहर निकला। जैसे ही टॉम ने पिज्जा की तरफ हाथ बढ़ाया, जेरी फुर्ती से आकर एक टुकड़ा उठाकर भाग गया। टॉम चिल्लाया, रुको जेरी, और पीछा करने लगा। अब क्या था, पूरे घर में दौड़ शुरू हो गई। टॉम फिसला, गिरा, फूलदान तोड़ा, लेकिन जेरी हर बार बच गया। आखिरकार जेरी ने पिज्जा का टुकड़ा अपने छोटे से घर में ले जाकर मजे से खाना शुरू कर दिया। टॉम थक हार कर वहीं बैठ गया। लेकिन तभी जेरी ने मुस्कुरा कर बचा हुआ टुकड़ा टॉम की तरफ बढ़ा दिया। टॉम भी मुस्कुरा दिया। सीख, दुश्मनी में भी दोस्ती की मिठास हो सकती है।